हाँ, कैसे लगी सर? देखिए, ये 9:15 में फायर सर्विस यूनिट को सूचना मिली कि माउल्ड स्पेक्स साइट बी सूरजपुर में एक कंपनी के बाहर प्रेमिसेस में आग लग गई। त्वरित कार्रवाई करते हुए हमारी गाड़ी यहाँ पहुँची है। यहाँ आके देखा गया कि गैस लीकेज की वजह से बाहर में आईजीएल की पाइपलाइन में जो है आग लग गई है और ये जो है वो गैस अरेस्टिंग ही कर रहे थे आईजीएल वाले, उन्हीं से आग लगी है। और आप पीछे एक देख सकते हैं कि कंपनी का जो आउटर प्रेमिसेस है वो आग लगने के ब्लास्ट की वजह से जो है वो गिर गया है। हमारी 4 गाड़ियों की मदद से हमने जो है आग पे काबू पाया है। इसमें कोई भी इंजरी नहीं है और